تو خبرن ہوں تفصیل زاننے برو اخ نظر چن خاص خاص خبرن پیٹ سرینگر جوم قومی وتہ پہ گاڑی ہند یون گھن جاری سفر کرنے برو متعلق محکمہ ست رابطہ کرنے مسافرن انتظامیہ طرف اپیل وادی مز نب ابر آلود تو سردی مز ہریر مدانی تو بالائی علاقن مز رود تو شین پینچ محکمہ موسمیات طرف پیشن گوئی ڈاکٹر درخشان اندرابی سن ضلع پلوامی دور وق بوڑ کام کار مزید بہتر بناونے سوال کوشش جاری ناظرین پیش خبرن ہن تفصیل سری نگر جوم قومی وت یہ آز کینچس وقت گاڑی ہند ان گھن باپ بند سپزمت تو انتظامی چو کوششو پتہ وات یک طرف ٹریفک باپت بحال کرنا آئی تب ذمہ دارو طرف وت پہ سفر کرن والن لوکن ون آمت زم گھن وت پہ سفر کرنے برو متعلق محکمہ ست رابطہ کریں یت زن تم سفر کرنس دوران کن قسم مشکل ویترن پین یل زن ذمہ دارو طرف ون آمت موسمی پیشن گوئی مد نظر تھوت سری نگر جوم قومی وت پہ معقول انتظام کرنا آمت تو یدوئی موسمی خرابی دوران سری نگر جوم قومی وت آمد رفت باپت بند سپز تو درماند مسافرن کن قسم مشکل ویترن پین وادی مز یہ آز صبح پہ نب ابر آلود تو تری مز ہریر وچن آو تب محکمہ موسمیات کیو ذمہ دارو طرف ون آمت آز شام پہ ہے موسمس مز تبدیلی یت یا دوران وادی ہند بالائی تو مدنی علاقن مز رود یا شین پینک امکان چھو آج رات کو اور کل کے درمیان لائٹ بارشیں برفباری کے چانسز ہیں یہاں ویلی میں جموں ڈویژن میں عموماً ٹھیک رہنے کے امکانات ہیں ڈوڑا کشتواڑ اور کچھ ایک پہاڑی علاقوں کے اندر بھی تھوڑی سی لائٹ سنو فال ہو سکتی ہے جموں ڈویژن کے اندر باقی ایک میجر اسپیل جو ہے خاص کر 29 شام سے ایک نیکسٹ ویسٹرن ڈسٹربنس جو ہے اپروچ کر رہا ہے جس میں وائڈ اسپریڈ بارشیں برف باری کچھ ایک میدانی علاقوں کے اندر بھی ماڈریٹ رین سنو کے چانسز ہیں اور جموں ڈویژن کے اندر بھی خاص کر جموں کے جو میدانی علاقے ہیں یہاں پہ بھی ماڈریٹ بارشوں کے امکانات ہیں تھنڈر اسٹارم لائٹنگ گسٹی ونڈس کے بھی امکانات ہیں اور یہاں ویلی میں خاص کر جو پہاڑی علاقے ہیں یہاں پہ ہیوی ٹو ویری ہیوی سنو فال کے امکانات ہیں کچھ ایک جگہوں پہ گسٹی ونڈس بھی چل سکتے ہیں تو اوور آل جو ہے ایک میجر ویٹ اسپیل خاص کر فرسٹ مارچ ایوننگ سے لے کے لگ بھگ 3 مارننگ تک جو ہے اس کا مین ایکٹیویٹی رہے گا اور ایک میجر ویٹ اسپیل کے چانسز ہیں پھر سے خاص کر فرسٹ مارچ اور 3rd مارچ کے بیچ میں تو جو لوگ پہاڑی علاقوں کے اندر رہتے ہیں وہ ایوانچ فون ایریاز میں نہ جائیں اور اسی طرح جو سٹیپی سلوپس ہیں ان سارے جگہوں پہ جانے سے پرہیز کریں باقی جو ٹریولرز ٹورسٹ جو الگ الگ ہل سٹیشنز کے اندر جاتے ہیں وہ ویدر ایڈوائزری کو فالو کریں ٹرافک اور ایڈمن ایڈوائزری کو فالو کریں تاکہ کسی بھی قسم کے حادثات جو ہے وہ سینٹرل یونیورسٹی جمس مز آز تقریب سانس کرنا آمت یت مز ایل جی منوج سنہاس علاوہ یونیورسٹی ذمہ دارو تو طالب علمو شرکت کر ات موقع پہ یہ ایل جی منوج سنہان سیکنڈ ایروسل ونٹر سکولس افتتاح کور تچ تمو ونمت ماحولیات صاف پاک تھونس حوالے پہ پریت اکس برو کن یون یت زن ماحولیات توازن برقرار تھونس مز تہ آسانی سپدہ اور پانی سنشچت کرنے کے لیے جموں کشمیر پرشاسن پرتیبدھ ہے جموں اور سری نگر دو بڑے شہروں میں بھی دھیرج گپتا بتا رہے تھے وایو پردوشن کم کرنے کے لیے گرین پبلک ٹرانسپورٹ کی بھی شروعات کی گئی ہے لیکن اس سے سب کچھ ہو جائے گا ایسا ہم بھی نہیں مانتے ہیں اور ایک ایسا ابھیان ہے جو صرف سرکاری قواعد سے چل بھی نہیں سکتا ہے ایئر کوالٹی کو بہتر بنانے ایکالوجی کو پریزرو اور پروٹیکٹ کرنے کے لیے تتھا کلائمیٹ چینج کی انی چنوتیوں کا مقابلہ کرنے کے لیے سماج کے ہر ایک ویکتی کو بھی اپنی ذمہ داری کا نروہن کرنا ہوگا
इस बात को मंत्र की तरफ मन में बैठाने की जरूरत है कि आम नागरिक एक्सपर्ट्स, शहरी स्थानीय निकाय एवं प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के बेहतर समन्वय के द्वारा हम एयर क्वालिटी को बेहतर कर सकें। जम्मू कश्मीर वक्फ बोर्ड चेयरपर्सन डॉक्टर दराशाह इंद्राबी चु आज न्यू पुलवाम दौर कोर्मुत यह दौरान तिमन हमरा वक्फ बोर्ड दुम जिम्मेदार मौजूद दौरस दौरान ये तिमो वक्फस तहत जैर तमीर जामिया मस्जिद बापत दुम पोर तमीर करने काम इफ्तिताह कोर तचु तिमो वोनमुत जे पतमन केंचन वरियन दौरान चु वक्फ बोर्ड काम कार मजीद बेहतर बनावन सत सत तमीर तरक्की ते ब्रो पकनावने इवान यम सत आम लूक सठई खुश नजर चे गचान आज जो इनॉग्रेशन था जामा मस्जिद का निवा में, ये जामा मस्जिद अब बन रही है, इंशाल्लाह रहमान बहुत जल्द तैयार भी हो जाएगी और इसमें नमाज भी पढ़ेंगे और हम चाहेंगे कि नौजवानों को यहाँ पे रोजगार मिले। अगर नौजवान अपने से खुद कफील हो जाएंगे, अगर हमारे पास यहाँ लैंड होगी या कोई भी ऐसी जगह होगी जहाँ हम तामीरात कर पाएं जो नौजवानों के लिए हो, जो उनको खासकर जो उनको रोजगार दे, हम उसके लिए सामने आएंगे और साथ साथ अपने नौजवानों के साथ चल रहे हैं, क्योंकि हमारा मकसद है कि एक तो वक्फ को आगे बढ़ाना और अपने गिर्द नवा में जो रशीदन चु गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज अनंत नाग दौर कोर्मुत यह दौरान तिमन हमरा महकमिक दुम अफसर ते मौजूद दौरस दौरान ये तिमो काम कार साम तचु तिमो मुतलिक जिम्मेदार पे जोर दुतमुत जि काम कार मजीद बेहतर बनावनस हवाले गसन संजीद कदम तुलने यिन युजन न ओर यन वालन मरीजन कुन किस्मिक मुश्किल वेतरिन पेन यल जन तिमो वोन जे महकमे सेहतुक बुनियादी ढांचे मजबूत बनावनस हवाले छ संजीद कदम तुलने यवान युजन न मरीजन मुश्किल वेतरिन पेन दौरस दौरान चु सईद आबिद रशीदन मरीजन तो आम लूकन सत मुलाकात कोर्मुत यथ दौरान कैया मसल त उजागर कर आई पंत गए जनाब तथ मे कम तरी हरण भी कल पगत तुम्हारी सुबह बैंक सह चूंकि हम गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज अनंत नाग शुरू हो चुका है और इसलिए पेशेंट रश और बढ़ गया है। एक्सपेक्टेशन पेशेंट्स की है कि बेहतर फैसिलिटीज़, बेहतर सहूलियात मिले, तो उसी का जायज़ा लेने के लिए और कुछ इश्यूज़ हैं, चंद इश्यूज़ को फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस लेने के लिए और ये मद्देनज़र रखते हुए कि अनंतनाग और साउथ कश्मीर के लोगों के लिए दिस इज़ प्रॉबली द फर्स्ट टर्शियरी केयर हॉस्पिटल अवेलेबल हेयर इन टर्म्स ऑफ द मेडिकल कॉलेज या बाकी एलाइड हॉस्पिटल्स जितने भी हैं उनको और आगे आने वाले वक्त में कैसे ऑगमेंट किया जाए, कैसे फैसिलिटीज़ अपग्रेड की जाएँ, कैसे डॉक्टर्स, पैरामेडिक्स और साथ साथ हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट किस तरह से अच्छे तरीके से प्लान तरीके से कराई जा सके, इस सब का यही पर्पस है। और मैं शुक्रिया अदा करता हूँ आप सबका, आपने कुछ इश्यूज़ हाईलाइट किए हैं, उन सब का नोट किया गया है। आपका हमेशा बड़ा पॉजिटिव रोल रहता है डेवलपमेंट और इस तरह की ओवरऑल सोशल सेक्टर्स के इश्यूज़ को। ज़िले पुंछस में आज इंतजामिया तरफा अवमी दरबार सज करना आमुत यथ महकमे दही तरक्की हंद सेक्रेटरी ते इंतजामी के दो जिम्मेदारों अलावा अवमी नुमाइंदों तो मुकामी लूको शिरकत कर अत मौक पे ये लूको तरफ कैया मसल वतलाव आई तचु जिम्मेदारों तरफ वन आमुत जीतन कैपन हंद सज कर सत ये लूकन हंद मसल अजरावनस मज आसानी सपदन तचु इंतजामिय काम कार मजीद बेहतर बनावनस मज ते मदद मिलन। हमने यहाँ के लोगों को भी सुना है, जो ऑनरेबल मेंबर्स हैं, इलेक्टेड चेयरपर्सन, वाइस चेयरपर्सन मेंबर्स, उन्होंने भी अपनी फीडबैक दी है, डिपार्टमेंट ने भी काफ़ी सारे इश्यूज पे अपनी बात रखी है और मुझे लगता है कि जो मेजर इश्यूज हैं वो आपस में कोऑर्डिनेशन से प्लानिंग प्रोसेस में सभी लोगों को एक टेबल पे लाने से रिजॉल्व हो जाते हैं। बाकी जो यूटी लेवल के, प्रोविंशियल लेवल के इश्यूज हैं वो कंसर्न एचओडी से, सेक्रेटरी से किए जाएंगे और फ्रिक्वेंटली जैसे इस किस्म का आने वाले दिनों में फीडबैक का एक जो मैकेनिज्म है उसमें भी बताया जाएगा कौन सी चीज़ें की गई हैं। मेजर तौर पे जो मुझे लगता है कि रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर को इम्प्रूव करने के लिए जो डिमांड है
उसमें लिए गवर्नमेंट भी वचनबद्ध है और उस पर हम काम कर रहे हैं। पीएमएवाई की बड़ी डिमांड आई है यहाँ पे, नरेगा के जो पेमेंट है या जो फंडिंग में एनहांसमेंट करने की जरूरत है, बॉर्डर बंकर्स का मसला है। बड़ी अच्छी चीज़ ये लगी कि लोगों ने एजुकेशन का, स्कूल्स का, लाइब्रेरीज के जो मुद्दे हैं वो यहाँ पे रेज किए हैं और जो काम हो रहा है उसमें भी अपने परफॉर्मेंस शेयर करते हुए और बताया है। जैसे इरीगेशन में जो काम डिपार्टमेंट ने किया है उसमें फर्दर हम कैसे इंप्रूव कर सकते हैं रूरल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट के थ्रू मिलकर, उस पर चर्चा हुई और बड़ा बेहतरीन तरीके से यहाँ पे कोऑर्डिनेशन हुई। मैं डिस्ट्रिक्ट पंचायत कसबलाड़ी मनकोट से हूँ। सर बताएं जो देखिए बहुत सारे मेरे वहाँ की मेरी पंचायत के मुद्दे थे तो हम उनको शेयर करने में नाकाम रहे पहले। आज हम भरपूर अमेर थे कि एक तो हमारे यहाँ पर शाहिद इकबाल साहब आए, वो बड़े गौर से हमारी बातों को सुन रहे थे। डिप्टी कमिश्नर साहब बड़े काम के डिप्टी कमिश्नर साहब हैं और जितनी भी आज एडमिनिस्ट्रेशन थी यहाँ पर सबको बुलाया हुआ था, तो उसके लिहाज से आज मैंने सबसे अपनी पंचायत की बात की। मेरी पंचायत ऊपर पंचायत कसबलाड़ी जो है इसके बहुत सारे मुद्दे थे और मैंने आज उनसे ये खुलकर कहा कि ये 95% जो है इसमें एसटी के लोग रहते थे और एसटी की फंडिंग भी होती थी, तो उस पंचायत में आज दिन तक हमारा पंचायत घर नहीं बन पाया है, रोडों की हमें दुश्वारी है। हाँ, इस बार मैं ये खुश हूँ कि हमें पीएचई डिपार्टमेंट का जो जेजेएम का काम चल रहा है वहाँ पर हमारी डबल ए साहब ने, जेई साहिबान ने और एक्सिस साहब रियाज साहब होते थे, उन्होंने बहुत सारे वहाँ पर चक्कर लगाए। बदली से चुने का सियासी सोच खत्म शब्दन रजौरी पुंछ हो, अब क्योंकि हमारी सीट का नाम है अनंतनाग रजौरी, तो चाहे अनंतनाग हो, चाहे कुलगाम हो, चाहे रजौरी हो, चाहे पुंछ हो, पार्टी हाईकमान जो फैसला करेगी तो उस पर सब हम साथ हैं पार्टी के, हम तो सिपाही हैं पार्टी के। कई दिगर सियासी जमातों से हम देख रहे हैं कि पहाड़ी लीडरान भाजपा में शामिल होने जा रहे हैं और खबर राजौरी से भी इस तरह की सामने आ रही है कि राजौरी का भी एक कांग्रेस का एक सीनियर लीडर, काफ़ी पुराना लीडर भी आने वाले दिनों में कल या परसों तक भाजपा में शामिल हो सकता है। अब समझ नहीं रहे कि पहाड़ियों को उनका हक देने के बाद बीजेपी की तरफ लोगों का रुझान पहाड़ियों का ज़्यादा बढ़ा है। देखो जब इलेक्शन आएगा तो पता तो तभी चलेगा, लेकिन जाहिर है कि जो पॉलिटिकल पार्टी है सो कोशिश कर रही है कि वो तो कोशिश करेगी कि हर कम्युनिटी का वोट जो है वो हमारी तरफ आए। लेकिन मैं ये कहूँगा कि जो खासकर ये पहाड़ी उनका स्ट्रगल थी पिछले 40-45 साल से, तो जाहिर है कि उस वक्त उसमें मैंने जैसा कि पहले कहा कि सब पॉलिटिकल पार्टीज का जो है वो रोल है। और ठीक है, अगर कोई जमहूरियत है, कोई आदमी जा रहा है कहीं, तो जाहिर है कि हम उसको मना नहीं कर सकते। तो ठीक है, पॉलिटिकल पार्टी के कुछ लोगों ने फैसला लिया है तो वो ठीक है, आप उनसे पूछ सकते हैं कैसे लिया, लेकिन मैं ये कहूँगा कि इसमें हर पॉलिटिकल पार्टी का रोल है। इवन के मैं जनरल हमारे केवी कृष्ण राव थे उस वक्त, उन्होंने बड़ी स्ट्रांग रिकमेंडेशन की थी, उनका भी एक रोल है। जम्मू कश्मीर की असेंबली में यूनानिमसली यहाँ की जितनी पॉलिटिकल पार्टीज हैं, यहाँ के जितने तबके हैं, उन्होंने जनाब यूनानिमसली एक रेजोल्यूशन पास करके गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, तब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को भेजा, उसके बाद जनाब यहाँ हर कैबिनेट ने इसको। बड़गम इसमें आज जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी तरफ मीटिंग संज कर आमुत ये पार्टी लीडरों तो वर्करों शिरकत कर मौक पे पार्टी मामलन तो मौजूद सूरत हाल हवाले कथन दल दिन आव तु वर्करन पे जोर दिन आम तुम ग पार्टी मंशूर घर घर वातन युत जन इन वाल लोकसभा इंतबन मज पार्टी उम्मीदवार कामयाब बना। आप जानते हैं 8 मार्च 2024 को हम पार्टी का राइजिंग डे मना रहे हैं, उस दिन हमारी पार्टी 4 साल कबल मोर्जी वजूद में आई है, तो उस सिलसिले में प्रिपरेशंस के लिए, तैयारियों के लिए आज हमारे मशवरात होने थे, आपस में तबादला ख्याल होना था कि किस तरह प्रोग्राम को कामयाब किया जा सके। लेकिन आप इस बात को भी ये समझ सकते हैं इस आज की कार्रवाई को कि जो होने वाले पार्लियामेंट इंतखाबात है, लगता है कि शायद अभी जो कुछ र्यूमर्स मैदान में आ रही हैं, मार्केट में आ रही हैं, वो ये है कि असेंबली इलेक्शंस भी साथ ही होंगे। तो चाहे एक इलेक्शन हो, पार्लियामेंट इलेक्शन हो या असेंबली इलेक्शन हो, जम्मू एंड कश्मीर अपनी पार्टी पूरी तरह से तैयार है और जम्मू एंड कश्मीर अपनी पार्टी ग्रास रूट सतह तक आउटरीच कर रहे हैं लोगों के साथ कि वो हमारी पार्टी के मंशूर को समझ लें, उसको पढ़ लें, उसको जान लें, जो हम पिछले 4 बरसों से मुसलसल उन तक पहुंचाते आ रहे हैं और हमारी पार्टी को अपना भरपूर ताउन मयसर रखें। तो नाजरीन इत सत वोत कौशर खबरनामा दीव इजाजत खुदा सवाल।